परमेश्वर के नाम की महिमा होवे। We greet you all once again in the blessed name of our two texts, one from the Old Testament, the other from the New Testament. हम दो आयत पढ़ेंगे, एक तो पुराने नियम से, दूसरा नया नियम से। And Deuteronomy chapter 32, 11 and 12. व्यवस्थावरण 32 का 11 और 12 वचन। And Matthew's Gospel 24 chapter 28. और मत्ती का सुसमाचार 24वां अध्याय उसका 28वां वचन। जैसे उकाब अपने घोंसले को हिला हिला कर अपने बच्चों के ऊपर ऊपर मंडलाता है, वैसे ही उसने अपने पंख फैलाकर उसको अपने परों पर उठा लिया। यहोवा अकेला ही उसकी अगुवाई करता रहा और उसके संग कोई पराये देवता ना था। As an eagle stirreth up her young, her nest, fluttereth over her young, spreadeth abroad her wings, taketh them, beareth them on her wings, so the Lord alone did lead him, and there was no strange God with him. जहाँ लोत हो वही गिद्ध इकट्ठे होंगे। For wheresoever the carcasses, there will the eagles be gathered together. Praise the Lord. परमेश्वर के नाम की महिमा होवे। In these two verses we find two pictures, but it contrasts with one another. और यहाँ पर दो वचन को हम पढ़ते हैं जो एक के विरोध में है दूसरा वचन। One you find an eagle builds up a nest, raise up a chickens, I mean chicks, the little ones, and then allow them to make comfortable stay there, and then stir them up, and later carry them over the wings. और व्यवस्थावरण जो हम पढ़ते हैं वहां पर हम ऐसे देखते हैं क्योंकि आप अपने घोंसला बनाकर उसमें अपने बच्चों को रखता है और बाद में उस घोंसला को हिलाकर उस बच्चों को उड़ाने के लिए सिखाने के लिए उन्हें नीचे गिराकर फिर अपने पंखों से ऊपर उठा लेता है। The other is, eagle generally go after the dead bodies. अगली बात जो मत्ती में पढ़ते हैं वो ये है कि जो काम है वो लाश के पीछे जाती है। But Jesus used that illustration for a greater purpose. लेकिन यीशु मसीह उसको एक विशेष उद्देश्य से वहां बुलाए। Generally eagles go after the dead body. खासतौर से हम जानते हैं कि उकाब जो है वो लाश के पीछे जाते हैं। But here he refers about his rapture. लेकिन यहाँ पर वो उस यीशु मसीह के दोबारा आगमन में उठा लिए जाने के बारे में कहता है। So that shows that God has got a definite plan in both the situations. यानी इस दोनों हालात में परमेश्वर का एक खास मकसद है, ऐसे हम देखते हैं। We may wonder why certain things are happening in our life. हम हैरान होते होंगे क्यों हमारे जीवन में ऐसे कुछ कुछ बातें बीतती है। Because here we find a beautiful example how a eagle builds up a nest, make it very cozy and comfortable, and allow the little ones to stay for a while. अब यहाँ पर देखते हैं उकाब कैसे अपने घोसला में अपने बच्चों को बड़े आराम से रहने देता है और उसको फिर बाद में हिला देता है। And then afterwards stir up the nest and allow them to fly over and then carry them over their wings. बाद में उस घोसला को हिलाकर उस बच्चों को नीचे गिराने के बाद फिर अपने पंखों में उसे उन बच्चों को ऊपर उठा भी लेता है। In one way when you look at it looks as if it's a picture only regarding an eagle like that. एक उकाब का एक दृश्य यहाँ पर हम देखते हैं। But it's not so. लेकिन केवल वो ऐसा नहीं है। There, God himself compares himself as an eagle like that. परमेश्वर वहाँ पर अपने को एक उकाब के साथ तुलना कर रहा है। That means God's particular care regarding everyone's life. परमेश्वर का हर एक के जीवन के बारे में उसका जो परवाह करने का अनुभव है उसके बारे में देखते हैं। He is the one who gives you life. He is the one who guides you, feeds you, builds you up. And third and time he stirs up and or more disturbs the whole plan. वो अपने जीवन के बारे में तो परवाह करता है जरूर, हमारा वो ख्याल करता है, लेकिन कभी कभी वो हमें वो हिला भी देता है। And finally he carries you on his wings like that. अंत में वो अपने पंखों को पर वो फिर हमें उठा लेता है। On the other hand, I told you eagles go after the dead body, but here that body is Jesus Christ. और दूसरी तरफ जो काब के बारे में बताया गया जो लाश के पीछे जाती है वहां पर हम देखते हैं वो यीशु मसीह के बारे में बोला गया है। And eagles are compared to the saints of God. और ये उकाब संतों के साथ तुलना किया जा रहा है। Generally we look at it, it's a kind of a negative picture, like eagles go after the dead body. आमतौर से देखा जाए तो एक नकारात्मक अनुभव है, यानी उकाब लाश के पीछे जाती है। But when you look at the positive way, you look at
had greater purpose that the Lord Jesus Christ will come and saints will go and meet him. लेकिन सकारात्मक तौर पर यानी उसे अच्छी तरह से सोचा जाए तो हम ये देख सकते हैं कि यीशु मसीह के आगमन में वो संत लोग उठा लिए जाने के तजुर्बे के साथ. There are many religions in the world, but most of the religion they tell a kind of a good ethics how you live, how to live a good life here. और सारे धर्म जो है अच्छे अच्छे वो नियम के बारे में जिंदगी के बारे में सिखाते हैं कैसा वो अच्छी तरह रहना है. But they are unable to give a life, what a future of a reality that will happen after your death. लेकिन मौत के बाद जो हकीकत है उसके बारे में वो नहीं कहते हैं. Only Christian message, Christian gospel, you hear about life after death like that. लेकिन केवल मसीह सुसमाचार के जरिए से हम समझ सकते हैं कि मौत के बाद एक जीवन है, जिंदगी है. So now, as I told you, now this can be compared to our God. हमने पहले ही कह दिया कि ये परमेश्वर के साथ तुलना किया जा रहा है. A God who cares for you, who yeah. is a very body call, loves you, does everything for you. एक ऐसा परमेश्वर जो आपको प्रेम करता है, आपके बारे में परवाह करता है, आपके लिए वो परमेश्वर सब कुछ करता है. But the question is there a God? लेकिन many people ask question, is there a God? कई लोगों का ये सवाल ये है कि खुदा है या नहीं. If there is a God, why do all these tragedies, why all this death, why all these things happen? यदि ये खुदा है तो ये सारे जिंदगी की ट्रेजेडी या दुखदायक बातें घटनाएं क्यों होती है. On the initial stage when you look at it, generally those who deny God are fools. और आमतौर से देखा जाए तो इंसान खुदा के बारे में पहले इंकार करता है. That is Psalms 14 verse 1, it is said, if a person denies God, he is a fool. 14 भजन उसका पहला वचन में हम देखते हैं वो मूर्ख है जो खुदा के अस्तित्व के बारे में इंकार करता है, जो कहता है खुदा है ही नहीं. But if we analyze the people who deny God, they are not ordinary people, they are the most intelligent and wise people. और वो लोग हैं जो खुदा का इंकार करते हैं जो काफी वो समझदार हैं, वो बुद्धिमान लोग हैं. ऐसे नहीं कि वो निर्बुद्धि है. They are common man believe, but educated man does not believe. साधारण मनुष्य तो विश्वास करता है लेकिन पढ़ा लिखा व्यक्ति जो है वो वैसा विश्वास नहीं करता. But yet the Bible says that wise man is a fool. लेकिन बाइबल कहती है जो ज्ञानी मनुष्य है वही मूर्ख है. Why? क्यों? There are two reasons. दो कारण है. When you look at the whole world around you, हमारे चारों ओर के दुनिया को जब देखते हैं, you can definitely think that must be a designer or one who planned everything. क्या हम सोचते नहीं कि इस दुनिया के पीछे उसको डिजाइन करने वाला, उसका योजना बनाने वाला कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है? Look at the mountains and the valleys, the seas and forests and the and animals and birds and fishes. All these things you reveal something, a great mind behind it. वो पहाड़, वो तराई, वो पक्षी, वो सारे इस प्रकृति के चीजें, हाँ जी, इसके पीछे इसका कुछ योजना करने वाला, एक बनाने वाला, उसे आकार में अस्तित्व में लाने वाला एक खुदा है या उसके बारे में नहीं सोचते? Some years back in Dehradun, I was speaking about how God gives wisdom to eagles and birds like that. कुछ समय पहले देहरादून में हम सिखा रहे थे कैसे परमेश्वर उकाब को उसके बच्चों के लिए ऐसे बुद्धि क्यों देता है. And after the meeting, one young brother came. मीटिंग के बाद एक जवान भाई वहां आया. Pastor, I am doing research. I am a PhD doctor. Writing about a thesis on the birds. Pastor, मैं तो डॉक्टरेट कर रहा हूँ और पक्षियों के बारे में थीसिस मैं लिख रहा हूँ. And your word regarding that bird, eagle, touched my heart. और आपका उस उकाब के बारे में जो शिक्षा था वो मेरे दिल को छुआ है. Then he told me, Pastor, I will give you one more enlightening information. और उस व्यक्ति ने मुझसे उस उकाब के बारे में और भी कुछ सूचना देने के लिए बोला. He said there is a bird, a Siberian bird. It migrates into India during the winter time. और उन्होंने ऐसे बताया कि एक साइबेरियन पक्षी है जो सर्दी के समय में वो दूसरे देश से हमारे देश में आ जाती है. Sometimes it has to cross over the Mount Everest. कभी-कभी वो माउंट एवरेस्ट के ऊपर से उसे आना पड़ता है. And no bird can fly over Mount Everest and live because there cannot be oxygen there. और कोई भी पक्षी माउंट एवरेस्ट पहाड़ के चोटी के ऊपर से उड़कर यहाँ नहीं आ सकता है क्योंकि उसके ऊपर तो कोई ऑक्सीजन नहीं है, सांस ले नहीं सकते. So scientists began to wonder how these birds can fly without any oxygen. So वैज्ञानिक लोगों ने इस बात का जांच
किया कि कैसे पक्षी ऑक्सीजन के बगैर यहाँ उड़कर आ जाते हैं. Recently they found out that once it comes up to the top, it enters into air current. और हाल ही में उन्होंने ऐसे जांच किया और उन्हें मालूम हुआ कि ये पक्षी जो है ऊपर के वातावरण में जहां पर एयर करंट होती है उसके अंदर वो प्रवेश करते हैं. Then it doesn't fly, it floats. और उसके बाद वो उड़ती नहीं है, वहां पर वो हवा में ऐसे केवल तैरता रहता है. So they say, how this bird got that wisdom? ये कैसे इस पक्षी को ये बुद्धि मिला? How God made this particular availability for this bird to cross over Mount Everest? कैसे इस Mount Everest के ऊपर से इस जगह को पार करने का बुद्धि उसे मिला? And second example, in Australia, you will find penguins. और ऑस्ट्रेलिया में penguins ऐसा पक्षी के बारे में देखते हैं. It's very difficult to find out the male and the female penguin. और penguin में नर नारी का फर्क बहुत मुश्किल से मालूम होता है. Usually the male penguin will throw some stones before the other penguin. और ये जो नर पेंगुइन है और पक्षियों के सामने कुछ पत्थर ऐसे वो डाल देता है. If that penguin by its leg throws it away and shows angry, that means that penguin is a male penguin. और वो जो पत्थर उसके सामने डाला जाता है तो दूसरा पक्षी यदि अपने पांव से उस पत्थर को ठुकरा के फेंक दे तो ये माना जाता है कि वो दूसरा पक्षी एक नर पक्षी है. But if the penguin bows its head and bow and worship in my kind of bows it head and adores it, that's a female penguin. लेकिन ये दूसरा पक्षी वो पत्थर जब उसके सामने डाला जाता है तो वहां जब झुक जाता है या उसे ग्रहण करके मान लेता है तो वो मादा है ऐसे मालूम किया जाएगा. कौन ये बुद्धि उसे दिया? God. परमेश्वर ने. Look at your own body. अब अपने शरीर को देखिए. In Psalms 139 verse 14 we read. 139 भजन उसके 14 वचन में हम देखते हैं. You will find God has created a mysterious body. हम देखते हैं परमेश्वर ने एक ऐसे अद्भुत शरीर को हमारे लिए सृजा है. Read it, 139 verse 14. 139 का 14. मैं तेरा धन्यवाद करूंगा इसीलिए कि मैं भयानक और अद्भुत रीति से रचा गया हूँ. तेरे काम तो आश्चर्य के हैं और मैं इसे भली भांति जानता हूँ. आई विल प्रेज दी फॉर आई एम फियरफुली एंड वंडरफुली मेड. मार्वेलस आर थाई वर्क्स एंड दैट माई सोल नोवेथ राइट वेल. Fearfully and most wonderfully I am made. मैं भयानक और अद्भुत रीति से रचा गया हूँ. Look at your heart. आपके हृदय को देखिए. It's only 450 grams weight. वो केवल 450 ग्राम उसका वजन है. In that body, it has no beautiful and the most ugliest organ in the body itself. वो लगता है शरीर में ऐसा एक कुरूप सा ऐसा एक अंग है. But if you a person live about 70 years, लेकिन एक व्यक्ति 70 साल तक यदि जिंदा रहता है, you would have pumped about 3 lakh tons of blood from that heart. उस हृदय से 3 लाख टन खून पंप किया हुआ व्यक्ति होगा वो 70 साल का व्यक्ति. Even 1 or 2 minutes that machine will not stop. Even 1 or 2 minutes the heart will not stop. एक दो मिनट के लिए भी वो मशीन कभी रुकता नहीं है. How can you make a machine that can work about nearly 70 or above years? कैसे ये मशीन 70 साल तक या उससे ऊपर तक ये काम करता रहता है? There's a God behind it. उसके पीछे खुदा है. Look at your own body, blood vessels are there, blood streams are there. आपके शरीर को देखिए उसमें blood vessels है, blood streams है. And it's so marvelously they found out that so many thousands of kilometers of blood vessels are in your body. ये हैरान करने वाली बात यह है कि शरीर में बहुत ज्यादा किलोमीटर काम करने वाला ऐसे ऐसे खून का रास्ता दिया गया है. Once I was telling these details in one convention. एक कन्वेंशन में मैं इसके बारे में कुछ बातें बता रहा था. There was a medical professor who was attending the convention. एक मेडिकल प्रोफेसर था वहाँ कन्वेंशन में मौजूद था. He said, what? I am a medical professor. I do not know all these details. मैं तो मेडिकल प्रोफेसर हूँ, मुझे ये सब बातें ठीक से मालूम नहीं है. Are they written in the Bible? क्या ये बाइबल में लिखा है? Yes. हाँ जी. He began to read the Bible. वो बाइबल पढ़ने लगा. He became a good believer in South. और साउथ इंडिया में वो बहुत अच्छा एक विश्वासी बन गया. Because generally people think, oh, Bible is only for the old women. और कुछ लोग ऐसे सोचते हैं कि बाइबल की किताब जो है वो बूढ़ी स्त्रियों के लिए है. Oh, I am an educated man. I am a man with a reason. I cannot understand anything of the Bible. मैं तो पढ़ा लिखा व्यक्ति हूँ, बाइबल में से मुझे समझने के लिए ऐसी कोई बातें उसमें नहीं है. But remember, लेकिन याद रखें, hidden treasures are there. If you go on study, you will wonder how much things are hidden there. बाइबल में कुछ गुप्त ऐसे धन है जिसको गहराई से पढ़ने से उसे समझ सकते हैं. So man who denies God,
he is a fool. इसलिए जो इंसान वो परमेश्वर का जो इंकार करता है वो मूर्ख है. Walter denied and it will be in 100 years that the whole there won't be any no Bible in the whole world. Walter ने ऐसे कहा था कि 100 साल के बाद इस दुनिया में कोई बाइबल रहेगा ही नहीं. And he died, his house is the Bible Society of France today. Walter तो मर गया, आज फ्रांस में उसका घर जो है बाइबल सोसाइटी का मकान बन गया है. Ingersoll was another atheist. When he was dying, he said, I will give all my fortune if somebody can prove there is no eternity. और एक नास्तिक था, वो कहता था कि मैं मेरा जिंदगी का सारा दौलत मैं उसे दे दूंगा जो इस बात को साबित कर दे कि नित्यता है नहीं. There is another atheist called Charles Bradlaugh. Charles ऐसे एक और नास्तिक था. He was a famous man who made the wreck of many people's faith. और उसने कई लोगों का विश्वास को तोड़ दिया, ऐसे एक व्यक्ति था वो. But when he died, जब वो मर गया, there was no prayer. No prayer. ओ कोई प्रार्थना नहीं. No prayer and there is no service at all. कोई service नहीं. And no singing. और कोई गीत नहीं. Like an animal is thrown into the pit, they thrown into the body. जैसे एक जानवर को हड्डे में फेंक देते हैं, वैसे उसके लाश को उन्होंने फेंक दिया. So the people who think that they are wise, the end is very pathetic. और जो लोग सोचते हैं कि वो बहुत ज्ञानी हैं, उनका जिंदगी का अंत बड़ा भागा हालत में जाता है. But look at the gallery of the saints of God. लेकिन संतों का हालत को देखिए. Paul says, I have fought a good fight, I have finished my course. And I kept the faith. Paulus कहता है, मैंने अच्छी कुश्ती लड़ी है, मेरे विश्वास को मैंने संभाला है, मैंने मेरा दौड़ पूरा किया है. And there is a crown of righteousness waiting for मेरे लिए धर्म का मुकुट इंतजार कर रहा है. Peter says, the Lord told me, very soon I will be leaving this tabernacle. पत्रस कहता है कि प्रभु ने मुझसे बोला है कि बहुत जल्दी इस ये मिट्टी का डेरा को मैं छोड़ने जा रहा हूँ. There was a called Lady Bertha. एक ऐसा बहन थी Bertha, Bertha ऐसा नाम का. She was of a royal family. वो राजकीय परिवार की थी. She accepted Christ. उन्होंने मसीह को ग्रहण किया. But the king told, you have to deny Christ, otherwise we will put you into death. राजा ने ऐसा आदेश दिया कि तुझे इस मसीह का इंकार करना पड़ेगा, नहीं तो तुझे मौत में मौत का सामना करना पड़ेगा. She said no. उसने बोला नहीं. She was pregnant. वो उसके पेट में बच्चा था. And there was a helping maid also with her. और उसका सहायक एक ऐसे दासी भी थी. But she said, I will not deny my Christ. उन्होंने बोला मैं मेरे मसीह का कभी इंकार नहीं करूंगी. On the day when she was put before the lions, और जिस दिन उसे शेर के सामने डाले जा रहा था, she cried out that this is my wedding day. और उसने ऐसे चिल्ला उठी कि ये मेरा आज ब्याह का दिन है. When Reverend Moody died, he said, this is my crowning day. Reverend Moody जब मर रहे थे, उसने कहा ये मेरे ताज पहनाने का वो दिन है. They say the early Christians, if any brother stands for the faith and dies, पुराने जमाने में से बोलते यदि कोई विश्वासी अपने विश्वास में खड़े होकर मरने लगता है, that funeral service will not be a funeral of sorrow, it seems. उस दिन का जनाजा वो दुख का जनाजा नहीं होता था. That funeral service will be a time of celebration. वो funeral जो है वो खुशी मनाने का एक दिन था. They will sing and praise God and rejoice. वो खुशी मनाते थे, गीत गाकर प्रभु को महिमा देते थे. Such a thing you cannot expect a man who doesn't believe in God. अचानक से एक व्यक्ति जो परमेश्वर पर विश्वास नहीं करता है, उस पर उम्मीद नहीं कर सकते. So that's why we believe, we know, the man who denies God is a fool. इसलिए जो व्यक्ति परमेश्वर का अस्तित्व का इंकार करता है वो मूर्ख है. Now the question is, what about the uniqueness of the God who we are believing? अब ये बात है कि अब विशेष बात ये है कि वो परमेश्वर की विशेषता क्या है. All are believing in God. सब परमेश्वर पे विश्वास करते हैं. But they believe in a different angle. लेकिन वो अलग ही तरीके से उस पर विश्वास करते हैं. Most of them believe that God is impersonal. और बहुत से लोग ऐसे सोचते हैं कि परमेश्वर का कोई व्यक्तित्व नहीं है. God is in the pillar. God is in the animal. God is in the bird. God is everywhere. Like परमेश्वर सर्वव्यापी है, वो हर जगह है, वो खंबे में है, वो पक्षी में है, सारी जगह मौजूद है. And some people say God is a God who lives in distant heaven. और कुछ लोग का ये धारणा है, सोच विचार है कि परमेश्वर दूर स्वर्ग में रहता है. He doesn't care about what your problems and what your pains are there. वो आपके परीक्षाओं के बारे में, दुखों के बारे में वो परवाह नहीं करता है. And there are those who say you must worship God. You must never say Father God, my Father. My beloved like that. ऐसे कुछ लोग कहते हैं कि खुदा का इबादत तो करना चाहिए, लेकिन यू मेरा खुदा, मेरा बाप, ऐसे हम नहीं बोलना चाहिए. But what does the Bible says?
बाइबल क्या कहती है? बाइबल सेज आवर गॉड इज अ पर्सनल गॉड. बाइबल कहती है कि हमारा परमेश्वर का एक व्यक्तित्व है, वो निजी अनुभव देने वाला, व्यक्तित्व में आने वाला परमेश्वर है. In Exodus 3 chapter 14th verse we read. निर्गमन 3:14 जब हम पढ़ते हैं. परमेश्वर ने मूसा से कहा, मैं जो हूँ सो हूँ. फिर उसने कहा, तो इसराइलियों से ये कहना कि जिसका नाम मैं हूँ है, उसी ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है. And God said unto Moses, I am that I am. And he said, thus shall thou say unto the children of Israel, I am hath sent me unto you. I am that I am. मैं जो हूँ मैं हूँ. That is I. That is a personal God. मैं वहां पर एक व्यक्तित्व देने वाला एक परमेश्वर है. In 1 Timothy 6 chapter 16 verse we read. पहला तिमोथी तीसरा अध्याय उसके 16 वचन में. Then we find our God is an immortal God. वहां हम देखते हैं कि हमारा परमेश्वर सदा के लिए रहने वाला एक परमेश्वर है. And he lives in an unapproachable light. वो ऐसा ज्योति में रहता है जो अगम्य ज्योति में है. He is a holy God. ये पवित्र परमेश्वर है. The God of love. वो प्रेम का परमेश्वर है. God of mercy. वो दयालु है. God of truth. वो सच्चा खुदा है. God of righteousness. वो धर्मी परमेश्वर है. God of humility. और नम्रता का परमेश्वर है. I mean the character aspect of our God is so great which other religion cannot talk about that. और उस परमेश्वर का जो स्वभाव वो इतना महान है कि और धर्म इसके बारे में नहीं कह सकते हैं. Not only character, we have got all what they call powerful God we have. और उसका स्वभाव इतना है ये केवल नहीं कि वो सर्व सामर्थी खुदा भी है. He is a God who can raise up even the dead. वो ऐसा खुदा है जो मुर्दों को भी जिला सकता है. And he called those people who are और जहां पर कुछ नहीं है, जहां पर कोई नहीं है, उसको ऐसा पुकारता जहां कुछ था. It's a personal God, but no one has seen it. और वो एक व्यक्तिगत खुदा है, लेकिन उसको कोई देखा नहीं है. In John's Gospel, first chapter 18 verse we read. यूहन्ना का सुसमाचार पहला अध्याय उसके 18 वचन में. No one has seen God, only the Son who is in the bosom. Read it, please. किसी ने परमेश्वर को देखा नहीं है, केवल पुत्र जो उसके गोद में था. परमेश्वर को किसी ने कभी नहीं देखा, इकलौता पुत्र जो पिता की गोद में है, उसी ने उसे प्रकट किया. No man hath seen God at any time, the only begotten Son which is in the bosom of the Father, he hath declared him. No man has seen God. किसी ने परमेश्वर को देखा नहीं. Only Jesus was able to reveal that God. केवल यीशु मसीह ही इस खुदा को प्रकट कर पाया. And this Jesus was boldly enough to say that if you don't believe that I am he, you will die in your sins. और यीशु मसीह बिल्कुल साफ साफ कह दिया है कि यदि तुम विश्वास नहीं कर सकते कि मैं वही हूं तो तुम तुम्हारे गुनाहों में मर जाओगे. In John's Gospel 8 chapter 24th verse we read. यूहन्ना 8:24 में यीशु ने बोला. Jesus quoted a verse from Isaiah 43 verse 10. यशायाह 43 उसका 10 से यीशु मसीह ने एक वचन वहां बताया. Isaiah 43 verse 10 read it. यशायाह 43:10 पढ़िएगा. Ye are my witnesses, saith the Lord, and my servant whom I have chosen, that he may know and believe me, and understand that I am he. Before me there is no God formed, neither shall there be after me. यहोवा की वाणी है कि तुम मेरे साक्षी हो और मेरे दास हो, जिन्हें मैंने इसीलिए चुना है कि समझ कर मेरी प्रतीति करो और ये जान लो कि मैं वही हूँ. वही हूँ कि I am he. मैं वही हूँ. John 8:24, the same verse he quotes. और यूहन्ना 8 के 24 में यही वचन वहां बताता है वो. In Hebrew 1st chapter verses 2 and 3, Paul says he is the express image of God. इब्रानी पहला अध्याय उसके दूसरा तीसरा वचन में हम देखते हैं कि वो पिता परमेश्वर का वही स्वरूप है. One of the disciple Philip asked, Lord, show us the Father. एक चेले ने यीशु मसीह से दरखास्त किया, हे हमें वो पिता दिखाओ. Jesus told, he who has seen me has seen the Father. यीशु ने जवाब दिया, जो मुझे देखा है वो पिता को देख लिया है. So brother, sister, to see this God, to know this God, you have to come through only Jesus. इसलिए भाई बहन, इस परमेश्वर को देखने के लिए आप केवल यीशु मसीह के द्वारा ही उसे देख पाएंगे. Saint Augustine wrote in this way. संत अगस्तीन ने ऐसे लिखा. Lord, I was created ourselves for thy sake. प्रभु जी, तूने हमें तेरे वास्ते सृजा है.
until and unless we find rest in thee, we don't find any rest. और जब तक हम तुझ में विश्राम नहीं पाएंगे, हम विश्राम पा नहीं सकते हैं. And that is what the philosophers say, cosmo loneliness. वही तत्वज्ञानी cosmo loneliness कहते हैं कि वो एक अकेलापन है. When you are with your mother, you feel you are with someone. जब आप अपने माँ के साथ हो, तो आपको ये यकीन होता है कि हाँ, मैं किसी के साथ हूँ. Your father, your brother, your sister, your husband, your wife comforts you. आपका पिता या माँ या पत्नी या बच्चे कोई ना कोई आपको तसली देता है. But there are times you find lonely, you don't find anyone come nearer to you. लेकिन जब आप अकेलापन में रहते हैं तो वहां पर किसी को आपके साथ नहीं पाते हैं. And that's a place only God can fill it. और वो एक ऐसा शून्य स्थान है, खाली स्थान है, जिसको केवल खुदा भर सकता है. साधु सुंदर सिंह, when he became a Christian, his uncle's daughter came and told, you made a promise that you would marry me. और जब साधु सुंदर सिंह एक मसीही बन गया, तो उसके मामा जी आकर कहने लगे, तूने हमसे वादा किया था कि तुम शादी करोगे. Yes, I made a promise to you. हाँ जी, मैंने आपसे वादा किया था. I have one heart. मुझे केवल एक ही हृदय है. And that heart I give to Jesus. वो हृदय मैंने यीशु को दे दिया है. So I don't have anything to give to you. अब मुझे आपको देने के लिए कुछ भी मेरे पास नहीं है. Some of our young brothers and sisters question, why you forbid love marriages? और कुछ हमारे जवान भाई बहन ऐसे पूछते हैं कि क्यों आप लव मैरिज का आप रोकते हैं. We are living in a modern world. We must choose our partner and live together. हम तो आधुनिक संसार में रहते हैं. हमारे पार्टनर को हम खुद चुनेंगे, हम उनके साथ रहेंगे. Maybe so, according to worldly way. लेकिन ये तो संसारिक तौर के अनुसार है. But I will say, according to the present analysis. लेकिन आज के बारे में जब जांच किया जाता है, most of the love marriages are a failure. तकरीबन सारे प्रेम विवाह वो एक हार पराजय में पहुंचता है. We have got only one heart. हमको एक ही हृदय है. And that heart we give to Jesus. वो हम यीशु को दे देते हैं. We don't have any other compartment. We don't have anyone to call. A division in our heart. और उस हृदय में अलग से कोई कंपार्टमेंट या कोई अलग कोई जगह नहीं है. For a moment, close your eyes. एक लम्हा के लिए आइए, आंखें बंद करें. How many can say my heart is only for my God? कैसे आप कह सकते हैं कि मेरा हृदय केवल मेरे मसीहा के लिए है? I don't have any other one to come and fill that heart. आप कैसे बोल सकते हैं मेरे हृदय में वैसा और कोई नहीं है जो उसको आगे भर सकता है? My heart is only for Jesus. मेरा हृदय केवल यीशु के लिए है. Those who can sincerely say, put up a right hand and say, hallelujah. जो सच्चाई से ये बात कह सकते हैं, हाथ उठा के हालेलुया बोले. Hallelujah. That is victory. Praise the Lord. That is victory. यही जय की बात है. When your heart is fully surrendered to the Lord. हाँ, आपका हृदय पूरा पूरा परमेश्वर के लिए समर्पण किया हुआ है. Solomon was a great king. सुलेमान बहुत बड़ा राजा था. He built a great temple. उसने बहुत बड़ा एक मंदिर बनाया. God gave him wisdom. परमेश्वर उसे बुद्धि दिया. And God gave him wisdom, riches, everything he got. परमेश्वर उसे धन, दौलत, बुद्धि सब कुछ दिया. But his heart later he divided to so many strange women. लेकिन उसका हृदय बाद में कई पराय स्त्रियों के लिए उसने अपने दिल को बांट के दे दिया. What a sad end of a great Solomon. देखिए एक महान सुलेमान का कितना दुखदायक अंत हो गया. Moses cried out, Lord, show me thy face. That is sufficient for me. मूसा ने ऐसे दुआ किया, खुदावंत तेरा चेहरा मुझे दिखा दे, वो मेरे लिए काफी है. The Lord told, no man can see me and live. परमेश्वर ने कहा, मुझे देखकर कोई जिंदा नहीं रह सकता है. But there is one method. लेकिन एक तरीका है. There is a rock. एक चट्टान है. And that rock is a broken rock. वो चट्टान एक छोड़ा गया चट्टान है. I will keep you in the rock. मैं तुझे उस चट्टान के दरार में रखूंगा. My glory will pass before you. और मेरा जलाल तेरे ऊपर से जाएगा. You won't see my front, you will see my back of my glory. और जब वो जलाल आगे से जाएगा, तू केवल मेरा पिछला हिस्सा ही देख पाएगा. And that broken rock is Jesus Christ. और वो तोड़ा गया चट्टान यीशु मसीह है. So to know God, to see this God who loves you, who cares for you, you have to come to Jesus. और वो खुदा जो आपको जानता है, जो आपको प्रेम करता है, उसको जानने के लिए आपको यीशु मसीह के पास आना पड़ेगा. Sin is the one that separates man from God. पाप वो चीज है जो आपको उस खुदा से अलग कर देता है. Whatever sin it may be in your life, as long as you live in sin, you cannot come closer to God. कोई भी गुनाह आपकी जिंदगी में क्यों ना हो, जब तक आप उस गुनाह में, पाप में आप रहेंगे, आप परमेश्वर से जुदा हो रहेंगे, दूर रहेंगे. But when you look at that rock, that broken rock, लेकिन उस तोड़ा हुआ उस चट्टान की ओर देखने से, we find that rock was broken for you and for me. वो चट्टान मेरे लिए आपके लिए तोड़ा गया. Now whenever we talk about this
जीसस डाइंग फॉर सिनर्स टू अदर पीपल, जब हम दूसरों को यीशु मसीह पापियों के लिए मर गया ऐसे हम जब बोलते हैं, they said it is foolishness. वो कहते हैं कि ये तो मूर्खता की बात है. And I have done a wrong thing, I must pay. And the debt, why should someone else pay the debt? जब मैंने कोई गलती किया है तो दोषी मैं हूँ, उसका दंड मैं उठाना चाहिए, क्यों दूसरा वो दंड उठाना है? I'm a sinner. मैं तो पापी हूँ. I must do my things and get rid of the sin. Why should someone come and die for me? मेरा पाप के लिए मैं कुछ अपने आप कुछ करके उसका नतीजा उठाना है, उसके जगह दूसरा कोई क्यों आना है? Then I used to ask, suppose your son is brought and kept in a police custody over some accident or something. मेरा सवाल यह है कि आपका बेटा जो है कोई मामला में पकड़ा गया, पुलिस थाने में हिरासत में आ गया है. What do you do? आप क्या करेंगे? You go and pay the bail money and release him. आप उसके लिए बेल का पैसा जमा कर देंगे, उसे जमानत में बाहर ले आएंगे. You have not done any wrong thing. आपने कोई गलती नहीं किया. But you are paying that money. लेकिन आप वो जमानत का पैसा भरते हैं. I asked you why. मैंने पूछा क्यों? He said, father's love. ये पिता का प्रेम है. When your child is sick, the mother keeps up the whole night. और एक बच्चा जब बीमार रहता है तो माँ पूरी रात वो जागते रहती है. It's a mother's love. ये माँ का प्रेम है. He God, the father and mother can have that love. How can the God who created that father and mother be without love? यदि ये पिता और माता में वो प्रेम होने से इस पिता और माता को सृजा गया जो सृजनहार परमेश्वर है, वो प्रेम रहित कैसा रह सकता है? So when you look at Calvary, we look at Calvary, the love of God. इसलिए कलवरी सलीब को परोस परमेश्वर का मेमना की ओर देखने से. God so loved the world. परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया. He gave his only begotten son. उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया. So Calvary reveals the love of God. हाँ जी, कलवरी उस परमेश्वर का प्रेम मोहब्बत को दिखाता है. But in other religion, they adopt one particular method. लेकिन दूसरे कुछ धर्मों में कुछ खास तरीका है. They say, I must get rid of all my sins. वो कहते हैं कि मैं खुद मेरा पाप सब मैं अपने आप निकालना चाहिए. They analyze sin in a different way and they find out that root cause of all sin is I. वो पाप को अच्छी तरह जांच करने के बाद वो कहते हैं कि पाप का सही जड़ वो मैं अहम है. In English, the word S I N sin. अंग्रेजी में जो एस आई एन ऐसे सिन अक्षर लिखा जाता है, मिडिल लेटर आई, और सिन जो वर्ड है शब्द है उसके बीच का अक्षर आई है अंग्रेजी में. दे से एनी सिन इन अ मैन्स लाइफ इज ड्यू टू सेल्फ वॉन्ट. हर पाप जो इंसान के अंदर है उसका कारण वो उसके स्वार्थ के वजह से है. So they say, I need not want God to remove, I will on my own remove that self. उनका कहना है कि मेरे जिंदगी का ये पाप को दूर करने के लिए मुझे कोई खुदा नहीं, कोई नहीं चाहिए, मैं आप ही उस पाप को हटाना है. So they adopt three methods. इसलिए उसके लिए तीन तरीका उन्होंने अपनाया. They renounce. और उस त्याग करते हैं. And second, they renounce all their possessions. और दूसरा भी अपने धन दौलत का त्याग करते हैं. They give up their house, they give up everything and go to jungle and become sannyas. अपना घर बार बार छोड़ देते हैं, जंगल में जाकर सन्यासी बन जाते हैं. And third, they renounce all the fleshly desires. और अगला वो अपने शरीर के सारे अभिलाषों का त्याग करते हैं. We will not see any woman, we will not go for any fleshly matter. हम कोई स्त्री को देखेंगे नहीं, हम कोई शारीरिक बातों में नहीं जाएंगे. What is the purpose to find out the root cause, the self to be removed? और वहां पर वो जो जड़ जो स्वार्थ है उसको दूर करना ऐसे वो सोचते हैं. But the more they try, the more they become more concerned about their self. लेकिन जितना वो कोशिश करते हैं उतना ज्यादा अपने खुद ही के बारे में वो परवाह कर रहे हैं. Finally they say, why do you search for God elsewhere? You are that God. अंत में वो उनका कहना ये है कि आप You are that God. आप ही वो खुदा है, उस खुदा के पीछे क्यों जा रहे हैं? आप खुद ही वो खुदा है. God is you. You are the God. आप ही वो खुदा हो, और कहां क्यों उसको ढूंढना है? They say that tattvamasi, that is thou art he. और तत्व कहते हैं कि वो तुम वही है. When you need not seek after God. उस खुदा के पीछे जाने की आवश्यकता नहीं you है. You are that God. तुम ही वो खुदा हो. That's why they bless people with their leg, with their different ways they bless because they are higher people like that. और इसलिए वो अपने पैर रखकर भी लोगों को आशीष बरकत वगैरह देते हैं क्योंकि वो खुद ही खुदा है ऐसे सोचते हैं. But self is a thing you cannot destroy. लेकिन स्वार्थ ऐसा एक चीज है जिसको आप नाश नहीं कर सकते. But what you can do is. लेकिन आप क्या कर सकते हैं? In Isaiah chapter 6 we find the prophet Isaiah.
ऐसे छठवां अध्याय में उस भविष्यता को हम देखते हैं. When he saw the glory of God the Father, जब उसने पिता परमेश्वर का वो महिमा, वो जलाल को जब देखा, he cried out, "Oh God, I'm a man of unclean lips." उसने यूं पुकार उठा, ऐ खुदावन, मैं अशुद्ध होठ वाला व्यक्ति हूँ. Dear brother, dear sister, you cannot destroy your own self. असीस भाई बहन, आप अपने निजी स्वार्थ को आप नाश नहीं कर सकते. And you cannot modify and try to make a self a good self by your own efforts. और अपने आप के जो व्यक्तित्व है उसको अपने परिश्रम के द्वारा आप सुधार नहीं सकते. You have to accept today, myself is the root cause of all my sins. आपको ये मानना पड़ेगा, मैं खुद ही मेरे जिंदगी के सारे पापों के लिए जिम्मेवार हूँ. For example, take anger. उदाहरण के लिए गुस्सा के बारे में देखिए. You find out the root cause of most of the anger is self. और गुस्सा का हमेशा जो कारण होता है वो सेल्फ या स्वार्थ होता है. You may adopt many methods and say, I will overcome anger. आप कई प्रकार के तरीके अपनाएंगे और कहेंगे कि मैं गुस्सा के ऊपर तो जय पा लिया. As long as the self is not submitted to the Lord. लेकिन जब तक वो स्वार्थ परमेश्वर के हाथ में समर्पण ना किया गया हो, it's like a knife. वो एक छुरा जैसे है. Knife you can use it to cut a vegetable. छुरा से आप सब्जी काट सकते हैं. But the same knife you can use it to kill a man. लेकिन उसी छुरा से आप एक इंसान को मारने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं. Your eye is good. आपका आंख अच्छा है. But that eye must be surrendered to the Lord. लेकिन आपका वो आंख परमेश्वर के हाथ में समर्पण करना है. Look at lust. अब अभिलाषा को देखिए. Now many people say, I have not gone to the extreme and broken the seventh commandment. और कई लोग ऐसे कहते हैं कि मैं यहाँ तक जाकर उस सातवां व्यवस्था को तो तोड़ने के सीमा तक नहीं गया हूँ. But secretly they read certain books, they watch TV. They go after the internet and secretly they enjoy. लेकिन वो गुप्त तौर से कुछ गंदी गंदी किताबें पढ़ते हैं और VCD देखते हैं और नेट वगैरह में जाकर वो लोग अपने दिल दिमाग को खराब करते हैं. Their eyes are not towards God, they are towards other material. उनकी आंखें खुदावन की ओर नहीं है लेकिन उनका नजरिया और बातों के पीछे है. And the self that you have to surrender to the Lord tonight. जब आपका स्वार्थ परमेश्वर के हाथ में समर्पण करेंगे. Third, take lie. अब झूठ के बारे में देखिए. Now many of us are not very careful about lie. हम में से बहुत से लोग झूठ के बारे में परवाह नहीं करते. In Zechariah 8 chapter verse 3 we read. Zechariah 8 के 3 में हम पढ़ते हैं. We find about a beautiful statement about the city of Jerusalem. यरूशलेम शहर के बारे में बहुत अच्छा एक वचन हम देखते हैं. Jerusalem is a city of holiness. यरूशलेम पाक शहर है. But it's a city of truth. लेकिन वो सच्चाई का शहर है. We talk and sing about the holiness but not about truth. हम पवित्र के बारे में गाते हैं, बोलते हैं लेकिन सच्चाई के बारे में नहीं. In Psalms 15 verses 1 and 2 we read. 15 भजन उसका पहला दूसरा वचन में हम देखते हैं. Lord, who will abide in that holy hill? हे परमेश्वर, तेरे पाक पहाड़ में कौन रहेगा? Those who speak the truth from your heart. जो अपने दिल की गहराई से सच्चाई को बोलता हो. And in Revelation chapter 21 the last verse we find. प्रकाशित वाक्य 21 के आखिरी वचन में हम देखते हैं. Not only that who defileth but the one who frameth the lie. झूठ बोलने वाला केवल नहीं जो झूठ को बनाता है वो भी. Sometimes here we are framing lie. कभी कभी हम झूठ को बनाते हैं. We make a thing as if it is really a fact like that. और हम किसी किसी चीज को हम वैसे बना के बोल देते हैं. And especially if you are an experienced child of God or a servant of God, people will believe whatever you say like that. और परमेश्वर का दास. If you are an experienced man, whatever you say, people will believe. यदि आप एक अनुभवी व्यक्ति हो तो आप जो कुछ बोलते हैं वो दूसरे लोग उसको विश्वास करेंगे. But suppose somebody asks, how many people attended today's meeting? आपसे कोई पूछता है, मान लीजिए कि आज के दिन कितने लोग मीटिंग में आए. 10,000 लोग आ गए. 10,000 लोग आ गए. Did you count 10,000? क्या आपने काउंट किया था 10,000 है? आप बोल देते 10,000 है. Yes, you tell a lie. आप झूठ बोल रहे हैं. When you want to give milk to your child, oh, billy are to chware me or drink it. The child looks at there is no billy at all. और आप बच्चे को दूध पिलाने की कोशिश कर रहे हैं, बच्चा पीता नहीं, बोल देते हैं बिल्ली आ रही है और बिल्ली तो आता भी नहीं है. Every little thing you tell a lie. और हर बात में आप झूठ बोलते हैं. Especially about your age, it's very difficult anybody to tell the correct age. और खास तौर से अपने उम्र के बारे में पूछा जाए तो सबके लिए बड़ा मुश्किल है असली उम्र बताना. Brother, this self can never be destroyed. भाई, ये स्वार्थ तो कभी नाश नहीं कर सकते. Only thing that self might be surrendered to the Lord. इतना है कि हमारा स्वार्थ उसके हाथ में समर्पण करें. And you must say, Lord, I am a sinner. बोलना चाहिए, खुदावन मैं पापी हूँ.
लॉर्ड आई हैव नो अदर गुडनेस इन माय प्रभु जी मेरे अंदर कोई और भलाई नहीं है. आई एम अ फुल ऑफ प्राइड लॉर्ड मैं घमंड से भरा हूं. अ फुल ऑफ एंगर लॉर्ड मैं गुस्से से भरा हूं. आई एम अ फुल ऑफ अनक्लीन थॉट्स मैं अशुद्ध सोच विचारों से भरा हूं. आई हैव टोल्ड मेनी लाइज मैंने बहुत से झूठ बोला है. इन माय हार्ट देयर इज बिटरनेस लॉर्ड मेरे अंदर कड़वापन है. When you really submit your heart to the Lord tonight, जब सचमुच आज रात अपने हृदय को खुदावन यीशु के हाथ में समर्पण करेंगे, the self becomes what you call blessed by God, that it may be sublimated and with a greater light. वो आपका स्वार्थ परमेश्वर के द्वारा आशीषित किया जाएगा और वैसा वो घटाया जाएगा ताकि वो परमेश्वर के साथ वो मिल जाए. आते गए तेरे निकट को दाया दिखा दे अपना जला जैसे आबा वैसे ही आए कर दे तू हमको निहार जैसे आबा वैसे ही आए कर दे तू हमको निहार आते तेरे निकट को जाया बिका दे अपना जला जैसे आबा वैसे आए कर दे तू हमको निहार जैसे आबा जैसे हम है as you are come to the Lord tonight जैसे हम है वैसे हम प्रभु के पास आ जाए. As we are meditating on this subject जैसे हम इस वचन पर ध्यान कर रहे हैं. Whatever type sin that you have committed in your life आपके जीवन में कोई भी गुनाह आपने किया हो you need not go after the worldly methods of renunciation and doing good things and so many other things संसार के और लोग जैसे त्याग करते हैं या उसके बदले में कुछ भलाई के कर्म करते हैं ऐसा नहीं. You can look at Calvary tonight. आज रात कैलवरी की ओर देखना चाहिए. The Lord who died on your behalf. आपके बदले में जो यीशु मर गया. One young man stole some money and he was put in jail. एक जवान भाई ने पैसा चुराया और उसे जेल में डाल दिया. And the mother went and asked, release my son. और माँ ने जाके पूछा मेरा बेटा को छोड़ दो. He has stolen money. That money he must pay back. वो पैसा चुराया है पैसा का बदले में बदला चुकाया जाना चाहिए. The mother worked. स्टोन्स एंड कलेक्टेड मनी उस माँ ने मेहनत किया पत्थर काटा पैसा जमा किया एंड शी सा रिलीज द सन और उस बेटे को आजादी दिया. द सन केम एंड लुक एट द मम्मीज हैंड माँ ने आकर माँ के हाथ को देखा फुल ऑफ ब्लीडिंग एंड ब्रोकन एंड ब्रूस्ड और जब बेटा ने आकर उस माँ के हाथ को देखा तो उससे वो लहू लुहान था. मम्मी आई डिड द रॉन्ग थिंग माँ जी मैंने गलती किया है. But for my sake you suffered. लेकिन मेरे बदले तूने दुख उठाया है. Look at Jesus Christ. यीशु को अभी आप देखिए. Look at the wounds of Jesus. यीशु के घामों को देखिए. Look at the hands that are pierced by the rusty nails. वो जो जंग लगा हुआ कील से छेदे हुए उसके हाथों की ओर देखिए. Look at the feet that are pierced by the long nail. वो लंबे खतरनाक कीले से छेदी हुई उसके पांवों की ओर देखिए. Look at the back that was plowed like a field. और यीशु का वो पीठ को देखिए जो हल से जोता हुआ खेत के जैसे है. Look at the head with a crown of thorns. उसके सिर को देखिए कांटों का ताज पहना हुआ. That bleeding Christ is standing in our midst tonight. वो खून बहाने वाला यीशु हमारे बीच में खड़ा है. My son, my daughter. ए मेरा बेटा बेटी. I died for you. मैं तेरे लिए मर गया. My blood is for you. मेरा खून तेरे लिए है. If you accept your sin tonight. आज रात तेरे पाप को तू मान लेने से. Wherever you are. जहाँ कहीं भी आप हो. Whoever, whatever type of sin that you may have. आप कोई भी गलती के साथ पाया हो. Instantly your sins will be washed by the blood of Jesus. आपका कोई भी पाप यीशु के खून से धोया जाएगा. You will become a new man. एक नया मनुष्य बन जाएगा. You will feel yes, my God is a loving God. आप समझ जाएंगे कि मेरा खुदा प्रेमी खुदा है. So surrender your life into the hands of Jesus tonight. आज रात मेरा जीवन तेरे हाथ में देता हूँ. Now this God, ये खुदा, as you look at the picture of eagle, और उस उकाब के दृश्य को देखने से, he what do you call brings you the eagle brings a little one or like a bigger a little one. वो ईगल उकाब जो है अपना बच्चा को जन्म देता है. And then it builds up a beautiful nest. वो अच्छा घोंसला बनाता है. And then it feeds the little ones. और उसके बच्चों को बढ़ाता है. And then it stirs up the nest. और उस घोंसले को हिलाता है. And then he carries them over his wings. और फिर उसको अपने पंखों में ऊपर उठाता है.
beautiful picture of your God. आपके परमेश्वर का देखिए सुंदर एक नजरिया. In 1 Peter 1 chapter verse 23. पहला पत्रस पहला अध्याय 23वां वचन में. You are born with the what do you call read it but you are born. क्योंकि तुमने नाशवान नहीं पर अविनाशी बीज से परमेश्वर के जीविते और सदा ठहरने वाले वचन के द्वारा नया जन्म पाया है. Being born again, not of corruptible seed, but of incorruptible, by the word of God which liveth and abideth forever. The word of God that is now you're hearing is an incorruptible word of God that brings new life in your heart. ये जो वचन जो अभी आप सुन रहे हैं ना वो एक अविनाशी वचन है जो आपको नया जन्म देता है. And then you are entered into the new life and as the eagle makes a beautiful nest what I call with all kinds of comforts. The Lord brings you to the church life. आप नया जन्म पाकर आपको वो अच्छा घोषणा के जैसे आरामदायक जीवन देकर कलिसिया में लाता है. After you are saved, the Lord never allows you to be left alone. आप उधार पाने के बाद प्रभु आपको कभी अकेला छोड़ता नहीं है. Now many people bring people to salvation. बहुत से लोग आत्माओं को नजात में लाते हैं. But they don't teach them how to preserve themselves in the spiritual life. लेकिन आत्मिक जिंदगी को कैसे संभालना इसके बारे में नहीं सिखाते हैं. That's why in our messages first we preach about forgiveness of sins. इसलिए हमारे संदेश में पहले गुनाहों की माफी के बारे में हम प्रचार करते हैं. Second about the water baptism. दूसरा पानी के बपतिस्मा के बारे में. Doctrine is the one that reveals the very mind, very what you call will of God. तालीम वो चीज है, उपदेश वो चीज है जो परमेश्वर का मनसा या मर्जी को जाहिर करती है. After your sins are forgiven, आपके गुनाह माफ किए जाने के बाद, you must submit yourself to the word of God and obey in true waters of baptism. आप वचन का आज्ञा मानकर सच्चा पानी का बपतिस्मा लेना चाहिए. Excuse me, they asked me to preach after 9:30 because we started the meeting very late. माफ कीजिए, मुझे 9:30 तक संदेश देने के लिए बोला है क्योंकि हमने देरी से मीटिंग शुरू किया है. So we'll finish it within a few minutes. थोड़ी देर में हम समाप्त करेंगे. But listen to the. लेकिन परमेश्वर के वचन को सुनिए ना. God who cares for you. परमेश्वर हमारे जो परवाह करने वाला है. God who loves you. एक परमेश्वर जो को प्रेम करता है. He brings you the nest into the church and bring to make you to obedient to the word of God. वो हमें घोसला रूपी कलिसिया में लाके वचन का आज्ञा मानने के लिए हमें वहां लाता है. But the same God stir at the nest. लेकिन वही खुदा इस घोसला को हिलाता है. That where you begin to question why God allowed a beautiful nest. वही पर आप परमेश्वर से सवाल पूछते हैं कि वही परमेश्वर जो अच्छा सुंदर घोसला को बनाया. In Ambernath we had a convention in a Roman Catholic school. अंबरनाथ में एक रोमन कैथोलिक स्कूल में हमारा कन्वेंशन हुआ था. All the Roman Catholic members were told not to enter in the hall during the meeting time. और रोमन कैथोलिक के लोगों को ये बताया गया था कि मीटिंग के समय कोई भी उस हॉल में ना जाएं. So they all came and they all stood outside the hall. वे सब आए और हॉल के बाहर खड़ा रहे. And there were practically nobody in the hall. और अंदर हॉल के अंदर कोई नहीं था. But as I begin to preach the word of God. लेकिन जैसे मैंने परमेश्वर का वचन का मनादी करने लगा. Heavy rain came. बहुत बारिश हो गई. Oh, heavy rain. पता नहीं कहां से बारिश आया. The people could not stand there. लोग वहां खड़ा नहीं रह सकते. They could not run to their home. वो घर नहीं जा सकते. They came and sat inside the hall. अंदर आकर बैठ गए. And till the meeting was over, the rain was there. और जब तक मीटिंग समाप्त ना हुआ बारिश होती रही. The meeting was over, rain stopped. और मीटिंग समाप्त हुआ रेन बारिश रुक गई. God stirs up certain. परमेश्वर कुछ बातों को हिला देता है. In your own life, there are things that are happening. You think that everything is good. Sometimes it's God's turns up. आपके जीवन में भी कई बार कुछ बातें बहुत अच्छा सा को लगता है उसी वक्त वो हिलाता है. I heard about the way that evening meeting was disturbed. और मेरे को मालूम हुआ कैसे शाम की सभा में डिस्टर्बेंस हुआ. I remembered how in Punjab we used to have the convention. पंजाब में हमारा कन्वेंशन कैसे होता था मैं सोचता हूँ. Every day, every time, that very particular day. That wind and the storm will come during that particular time. Convention के दिनों में वही खास वक्त आंधी तूफान बारिश आ जाती थी. And once it came and it uprooted the whole thing. और एक बार हवा आने से सब कुछ उखाड़ के ले जाता था. And believers took hold all the poles and kept the tent without falling. और विश्वासी लोग उस कन्वेंशन पंडाल के खंबे को जोर से पकड़े रहते थे कि वो उठा के ना ले जाए. And at the same time some were playing dholak and the music. और उस वक्त लोग एक तरफ ढोलक बजा के गाना गाते थे. And because of rain
They gave me a Bible, umbrella for the Bible. और बारिश की वजह से वो बाइबल को संभालने के लिए मुझे छतरी देते थे. I was fully dripped in rain. बारिश में मैं बिल्कुल गीला हो जाता था. It was really a meeting charged with the love of God. लेकिन एक ऐसा सभा जिसमें खुदा का प्यार भरा हुआ था. This is the early Pentecost. यही पहला पेंटेकोस्ट है. Hallelujah. Hallelujah. We don't care whatever happened. That's all. हमें परवाह नहीं कुछ भी क्यों ना हो. Because God stirred up the nest for a greater purpose. परमेश्वर हमारे घोषणा को इसलिए हिलाता है कि उसके पीछे उसके महान उद्देश्य है. I know that you will pray more for tomorrow's meeting. मैं जानता हूँ कि कल की सभा के लिए और भी ज्यादा दुआ करेंगे. Because all the time you come in a car, you come and attend like a big thing and listen and praise the Lord, you go and go away. क्योंकि आप अच्छी तरह से अपने कार में आराम से आएंगे, praise the Lord वगैरह बोल के चले जाएंगे. लेकिन आज रात यू विल थिंक ट्वाइस आप दो बार सोचेंगे. डियर ब्रदर, गॉड विल स्टर अप योर नेस्ट आल्सो. प्यारे भाई, परमेश्वर आपका घोंसला भी हिलाएगा. समटाइम गॉड स्टर अप योर नेस्ट. परमेश्वर आपका घोंसला को हिलाता है. इट इज फॉर अ ग्रेटर पर्पस टू मे टीच यू हाउ टू फ्लाई. एक बड़ा उद्देश्य के लिए वो हिलाता है ताकि आप और अच्छी तरह से ऊपर उड़े. इफ द स्टरिंग अप इज नॉट देयर, वी विल नेवर लर्न टू फ्लाई. यदि वो हिलाएगा नहीं तो आप उड़ना सीखेगा नहीं. फाइनली अंत में डिवाइन हीलिंग इज अनदर मेथड बाय व्हिच He teaches you to fly. ईश्वरीय चंगाई और एक तरीका है जिसके द्वारा वो उड़ने के लिए आपको सिखाता है. Now, one thing I will tell you, it is not only a doctrine which we believe and teach. I tell it from my own experience. ये हम केवल सिखाने वाला कोई सिद्धांत तालीम उपदेश केवल नहीं है, ये हमारे निजी जीवन से मैं उदाहरण सहित आपको बताता हूँ. Sickness is not in God's mind. बीमारी परमेश्वर का दिमाग में मन में नहीं है. In Matthew's Gospel 8 chapter 3rd verse, the leper came, Lord, if thou will, I'll be healed. मत्ती का सुसमाचार 8वां अध्याय 2 और 3 वचन में उसने यीशु मसीह से पूछा तो यीशु मसीह ने बोला मैं चाहता हूं कि तू चंगा हो जा. I will, he said. उसने कहा मैं चाहता हूं. In 3rd John verse 2, as your physical progress you prosper, as your spiritual progress you prosper, you must prosper in your physical body. तीसरा यूहन्ना 2 वचन में वहां पढ़ते हैं जैसे आप आत्मिक जीवन में तरक्की पाकर जाते हैं आपके शरीर का सेहत के बारे में भी अच्छा रहना है वहां लिखा है. And in Isaiah 53 verse 4 and 5 we read. ऐसे 53:4-5 में हम पढ़ते हैं. He bore our sicknesses. उसने हमारे बीमारियों को उठा लिया. Our sorrows. हमारे दुखों को. Our griefs. हमारे दर्द को. In Hebrew language, in the original language, the word for sorrows and griefs is sickness. और इब्रानी भाषा में ऐसा लगता है जो दर्द और दुख जो लफ्ज़ है वो उस भाषा में बीमारी है. So when Jesus died on the cross, he carried your sickness. इसलिए यीशु मसीह जो कलवरी सलीब पर मरा वो हमारे बीमारियों को उठा लिया. If he had carried your sickness, why should you carry it in your own body? यदि उसने हमारे बीमारियों को अपने ऊपर उठा लिया तो ये बीमारियों को हमारे देह में क्यों उठाना है? In 1 Peter 2 chapter verse 24 we read. पहला पत्रस 2 अध्याय 24 में पढ़ते हैं. By his stripes we are healed. उसके कोड़े खाने से हम शिफा पा लिए. He had already paid the penalty for you and for me. वो मेरे आपके पाप का मजदूरी को दंड को उसने भर दिया है. So tonight go over walk come with a different type of sickness. इसलिए आज रात जो भी यहाँ पर कोई खास बीमारी के साथ आया हो, go in this place with a new anointing. आप एक अभिषेक के साथ इस जगह से लौटे. I had a kind of unbearable pain in my hip and as well as back. मेरे कमर में पीठ में एक ऐसा दर्द था जो मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता था. Just before the pastor's meeting, we had a convention in Tambaram. Pastor's meeting के पहले Tambaram में एक meeting था. While I was preaching, I was little doubtful, Lord, I myself is going through a kind of pain. How can I tell about divine healing? मैं अपने आप में सोच रहा था कि मेरे अंदर ही दर्द हो रहा है, मैं कैसे ईश्वरी चंगाई के बारे में प्रचार करूं? The Lord told, preach the word. प्रभु ने बोला तू वचन का मना भी कर. I preached the word. मैं वचन को प्रचार किया. An electric current went through my body. ए बिजली जैसे एक करंट मेरे अंदर आया. Suddenly I got healed. अचानक से मुझे चंगाई मिला. And I told Lord, I healed. Should I tell it now or later? मैंने कहा प्रभु जी मुझे चंगाई तो मिल गया, मैं अभी बोलूं बाद में बोलूं? Tell it now. तू अभी बोल. I told it. मैंने बोल दिया. Lord, wonderful Lord. अद्भुत परमेश्वर. He is the one who can touch your body tonight. आज रात वही खुदा है जो आपके शरीर को छू सकता है. In Luke's Gospel 4 chapter verse 39. लुका 4:39 में. Peter's mother-in-law was laid with high fever. पतरस का सास जो है वो बहुत ज्यादा बुखार से परेशान थी. He rebuked the fever. उसने उस बीमारी को डांट दिया. Behind the fever he saw a devil. बीमारी के पीछे एक शैतान है.
Last week one sister phoned me up and told. पिछले सप्ताह एक बहन ने टेलीफोन पे ही वो बताया. Pastor, my brother's daughter she was studying 12th. Suddenly she became violent. She lost interest in studies and she is doing all kinds of violent acts. पास्टर जी, मेरे भाई का बिटिया वो अच्छी तरह पढ़ती थी, अब वो बड़ी वो ऐसे खतरनाक हो गई है और वो पढ़ती नहीं है. And she nobody my brother is a bank employee but 2 years he is not 2 months he could not go. Sometimes he may even lose the job. मेरा भाई बैंक एम्प्लॉय है, 2 महीने से तो अपने दफ्तर में गया नहीं है, हो सकता है उसका नौकरी छूट जाएगा. That girl is in Kerala. वो लड़की केरला में है. That night, उस रात, the Lord gave me grace to rebuke that. प्रभु ने फजल दिया कि उस शैतान को मैं डांट दूँ. Now, when I returned from Baroda convention, मैं बरोड़ा कन्वेंशन से लौट गया. Pastor, that after that night, पास्टर जी उस रात के बाद, she put on her own clothes. और उसने अपना कपड़ा पहन के, she got into the car. वो कार में प्रवेश किया. She went to the Faithum. और Faithum गई. God, the same God is now even today. वही यीशु आज रात हमारे बीच में मौजूद है. Wherever the sickness is there, जहाँ कहीं भी बीमारी हो, place your hand there. वहाँ पर हाथ रखिए. Look at Jesus Christ. यीशु को और देखिए. And he has given you authority. वो आपको अधिकार दिया है. In the name of Jesus Christ. यीशु मसीह के नाम से. You can rebuke that fever. आप उस बुखार को डांट सकते हैं. Open your heart. अपना दिल खोलिए. Open your mouth. अपना मुंह खोलिए. And say, I rebuke. और बोल, मैं डांटता हूँ. I rebuke the diabetics. मैं उस डायबिटीज को डांटता हूँ. I rebuke cancer. मैं कैंसर को डांटता हूँ. I rebuke chest pain. मैं छाती के दर्द को डांटता हूँ. I rebuke any type of sickness. और कोई भी बीमारी को मैं डांटता हूँ. In the name of Jesus, I rebuke. यीशु के नाम से मुझे डांटता हूँ. रूला बाला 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 बा